संजय राठोड त्याच्याशी एकदा होऊ द्या ना त्याचं त्याच तुम्ही एनडी वाल्याने जी काही मोहीम ठेवली ना ती मला आम्हाला कळतंय तुम्हाला जी काही प्रॅक्टिस करायची नाही मीडिया ट्रायल ते तुम्ही करत बसा ना मी तुम्हाला ऑब्जेक्शन कुठे घेतलंय मनु तुम्हें तुमसे काम करत रहा जे जो तो पड़े नावन ते बावन कुल्हे ना साहब ये मेरे दोस्त है हमारे बहुत सालों से संबंध है आज वो मेरे लिए मेरे पास आए थे चाय पीने नहीं उसके सिवाय कोई भी हमारा पॉलिटिकली बात नहीं हुई और एक विषय जरूर हुआ वो तो सुलेखा कुंभारे का कोई प्रोजेक्ट चल रहा है नागपुर में उसके लिए हमको थोड़ा सा हेल्प करो ऐसा उन्होंने मुझे कहा है और हम उनको मदद स्थानिक स्वराज्य संस्था का परिपत्र जो है निवड़क आयोग से निकाला गया है मुंबई की परिस्थिति जैसे थी वैसी रखी गई है देखिए निवड़क आयोग का निर्णय है उसके बारे उसके ऊपर हम ऑब्जेक्शन नहीं उठाएंगे वो उनका राइट्स है वो कैसा प्रभाग रचना करना चाहते हैं कैसा रखना चाहते हैं वो वो जाने हम इलेक्शन जब जिस दिन डिक्लेयर होगा वहाँ से हमारा रोल शुरू होगा पिछले कई सालों से मुंबई महापालिका में शिवसेना की सत्ता थी पर अब हम यू, महायुति में है तो किस तरह से आने वाली चुनाव में सामने जाएंगे देखिए हम ये मुंबई महानगर पालिका का चुनाव जो है वो महायुति बोल के लड़ने वाले हैं हा माहिती झेंडा मुंबई महानगरपालिकेत सांगली मध्ये पूजा खेडकर प्रकरण जे पॅटर्न आहे ते परत आलेले आहे जे अधिकारी आहेत त्यांनी कणबरी असल्याची खोटी पत्र जे आहे ते दाखल केलेलं आहे परीक्षा न्यायालय मामला है न्यायालय मामला मध्य जो कहीं निर्णय पाई पाऊ है, है। ना आज भाष्य करना ही चर्चा फंड के बारे में हमारे में कोई तनाव नहीं है मैं कल ही फाइनेंस मिनिस्टर अजित पवार साहब से भी बात किया उन्होंने भी कुछ उनके अधिकारियों को डायरेक्शन दिया है मुझे लगता है इसके बाद उसके बारे में कोई चर्चा नहीं होगी और सभी सब तरीके से ठीक होगा अल्कोहल की प्राइस बढ़ा के कोई ऐसा जो योजना होगा फंड नहीं दिया जाता एक पॉलिसी मैटर होता है और मुझे लगता है कि तीनों नेताओं ने मुख्यमंत्री साहब ने और दोनों डीसीएम साहब ने मिल के तय किया है कहाँ से फंड निकालना है और कैसा वितरित करना है इसलिए उसके ऊपर अभी कोई भी तणाव नाही झगडा शिवसेने आमचं राजसाहेबांबरोबर चर्चा चालू असते राजसाहेब हे आमचे चांगल्या जवळचे स्नेही आहेत आम्ही आमचे त्यांचे मतभेद वैयक्तिक कोणतेही नाहीत म्हणून त्यांच्या भेटीघाटी होणं त्यांच्याशी चर्चा करणं हा रूटीन भाग आम्ही मानतो म्हणून ह्याबद्दल कोणताही निर्णय फायनल निर्णय हा इलेक्शनच्या तोंडावर होईल संजय शिरसाट यांनी बावनकुळेची भेट घेतली आणि त्याच वेळची दृश्य आपण पाहतो आणि त्यानंतर त्यांची ही माध्यमांना प्रतिक्रिया मी माझ्या खात्यावरील अन्याय संदर्भात बोललो होतो असं सुद्धा वक्तव्य संजय शिरसाट यांनी केलं अजितदादांनी काल मेळाव्यामध्ये माझ्याबाबत केलेलं वक्तव्य मिश्किलपणे होतं असं सुद्धा त्यांनी बोललेलं आहे